الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين واہ کیا مرتبہ اے غوث اے بالا تیرا واہ کیا مرتبہ اے غوث اے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا سر بلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا سر بلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا اور تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے مجھ کو نسبت تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے مجھ کو نسبت میرے گلے میں بھی ہے دور کا دورہ تیرا اور اس نشانی کے جو سگ ہے نہیں مارے جاتے اس نشانی کے جو سگ ہے نہیں مارے جاتے حشر تک ہم سب کے گلے میں بھی رہے پٹا تیرا اچھو ائیں نے ہاؤ منے ملی کرے حضور سرور انبیاء خاتم الانبیاء خسرہ بخوبا سیاہ لامکا سرور انسوجا حضور رحمت للعالمین حضور فخر موجودات محمد المصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دی بارگاہ بےکس پناہ میں بآواز بلند درود پاک پیش کریوں پڑھو بآواز بلند اللہم صلی اللہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معاذن الجود والكرم بارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم موكنا قبل اي سائیں جمن صاحب جی پر خطاب سنیا اے مجلس کا صدر جلسہ پیر صاحب جو پر خطاب سنیا حالانکہ مجھو یہ انداز نہ ہو اتے پرگال تھے بھی کہ آؤں پہلے کہیں دو بڑی باوا جی آز جی جو کو پینڈ پہلے کہو ان کے ہی سمجھی گنو کہ جڑے گچ ورسات پہن تو ورسات جا کیپا آمک جھاڑے دھرے بنے وہ تھوڑی تھوڑی بار میں اٹیپا چھن چھن کہیں ہیں پہ اٹی پوٹی کو چھنے پہ آتا آمک نہ سمجھ ان کے پر ورسات سمجھے گا کہ یہ ورسات ہے حالانکہ وہ ورسات نہیں بلکہ وہ ورسات جا بچیلا ٹیپا آئیں مطلب برسات کہیں سنی گیا ہانے بچے لے ٹیپے کی کہیں سنی گیا عرض ہی گئے ہوتے سرکار غوث پاک دی محفل ہے پیران پیر روشن ضمیر شیخ عبد القادر جیلانی اندیل نورانی اب جی شان یہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے ایڑے دور میں ہلائیں ایڑے دور میں غوث پاک دی ولادت تھی جو کو دور خالی نا جو اسلام رہی ہو اسلام ہو نا خالی نالے جو اسلام ہو اسلام آیا نا حالانکہ اسلام کے کوئی مٹائی نہیں سکے اسلام مکمل نہیں تھے کدے ختم نہیں سکے اور غوث پاک کی جنہیں ولادت تھی اسلام خالی نالے جو رہی ہو جڑے جڑے ایڑی حالت کو آوی ہوئی کدے کدے اللہ تبارک و تعالی ایڑے ایڑے صوفیاء کرام کے جلواگر کرے ہیں جو کو پنج تصوف کے رنگ میں اور وہ رنگے ہوئے کہ پاچھو اسلام کے مکمل طور پہ زندہ پہ ہوئے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کی پانے رہے کہ آقا کریم کیڑے دور میں آیا جن دور میں کئی ارہ گناہ پھیلائی جاوا کعبے جی کی حرمت نہ بھئی کعبے جی اندر گناہ تھی داوا ان جی اندر بت پرستی تھی دی گئی
हालांकि दौर एड़ो बिगड़न हो अल्लाह जा रसूल आया अने 23 साल 23 वरे जी कलीन मुद्दत में एड़ो दीन के फैलायो जो अना पर दीन फैला रही जो दुनिया पूरी फैला रही हुजूर जी सच के हुजूर जी मेहनत ने बोई जाते में मुशाबत कितनी है मेरी भाई उससे बाद हालांकि चूंकि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जी मिसल तक कोई पैदा नहीं थी उन्हीं जी मिसल कोई आए नहीं गौसे पाक हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जी तनी भी साया दा साया भनी करे आया है हाने बोई अजवाद में मुशाबत मेरी जखाली आका करीम की विलादत तो वक्त करीब है या विलादत के आना कई बार बाकी व जितना पर अंबियाए कराम आया तमाम अंबियाए कराम बशारत को दी दावे जो को नबी अची असी करे बस ईद पे जी उम्मत के चौदो हो ये नबी आखिर जमा अचे बराई माने नबी बशारत न नबी आखिर जमा अचे बराई नबी जा इमाम अचे बराई नबी जा सरदार अचे बराई नबी जा ताजदार अचे बराई माने अंबियाए कराम जो को पर गुजरया माने हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जी बशारत दीदा गया कि असा जा सरदार आखिर में अचीदा असा जा सरदार अचे बराई एड़ी दी ते सरकार गौसे पाक दी जात की नेरियो का कि आप जी विलादत की पहले आप जी विलायत का ने आप जी विलादत का डंका वजी जावा इमाम हसन बसरी फरमाइए था कि 300 वरी कबल गौसे पाक जी विलादत के ना 300 वरी बाकी का 300 वरी पहले इमाम हसन बसरी फरमाइए था कि एकड़ा बगदाद में एड़ा वली पैदा थीदा जो को पैदा थे जे बाद जरे भरपूर जवानी अची था कि जवानी के अंदर दौराने खुतबा ये ऐलान कहिदा कि मुजो ही कदम तमाम वली जी गर्दन ते है अना मुदा गौस पैदा क्या पैदा खेती पहले जंदा डंका वदे उ गौस पाक दी जात है एड़ी रीते अना नहीं दा तो हालांकि तारीख में ता गज मने रिवायत तो आवी हुई पर आउ चंद बयान कया तो एड़ी रीते इमाम हसन अस्करी जो तने आखरी वक्त आयो तो आखरी वक्त में पेंजे मुसल्ले ते आखरी नमाज पढ़या नमाज पढ़ी करे मुसल्लो बीचो अने मुसल्लो बीते करे पेंजे बच्चे के हक कया का बिकी जो को औलाद जिन औलाद के मोतबर समझदा वा उन औलाद के हक करे चंदा ए ही मुसल्लो ही मुंतकिल थी दो रोंदो तो जी औलाद में तू जेंगे मोतबर समझे उनके ही मुसल्लो अता कहिजे एड़ी रीते उनके पर बराबर कहिजे जो उन जो इंतकाल जो वक्त करीब आके तू पर उन जो औलाद की मुसल्लो अता करे एड़ी रीते मुसल्लो मुंतकिल थी दो रोंदो औलाद पछे अब्बा ही मुसल्लो मुंतकिल दीदे दीदे किडा पड़तो अरे हसन अस्तई फरमाइए था कि आखिरी वक्त आती तो ही मुसल्ले जो लायक जन वक्त विरादत पाई तो बगदाद के अंदर सरकार गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी की विलादत की दी ने अल्लाह तबारक व तआला तमाम वलिया में बल्कि उम्मत मोहम्मदिया में कोई केतरो मर्तबो अता ना करे जो मर्तबो सरकार गौसे पाक के अता करे एड़ी गिरी ताना वेरी दा हो कि जुनैद बगदादी जो दौर आयो जुनैद बगदादी दौरान खुतबा ऐलान कयो बिनजी गर्दन झुकाए करे चेता कि मुजो मुजी गर्दन ते पर आजो कदम अने फरमाइए ता कि आज असान जी विलायत दे दा ढक्का वजी आई एकड़ो वक्त अची दो हेन सर जमीन ते हेन बगदाद जी सर जमीन ते एकड़ा ऐड़ा वली पैदा थीदा जेके अल्लाह तबारक व तआला वली जो सरदार पाए अरे जेकी पैदाइश की पहले ढक्का वजी आ ये हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सरकार गौस पाक दरमियान मुसाबत बयान किया वही में मुसाबत करी एड़ी रीते हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जरे मां जी पेट में मां आमिना जी पेट में वा अगर फरमाइए तो चार वरे जो चार महीने जो हुसैन तने आऊं लोही महफूज ते जो कलम हल्दी भी कलम की आवाज आ सुन ये मुझे आका जी शब्द हने गौस की शान सुन उसे पाक फरमाइए ता बल्कि आपका मां रिवायत कर रहे यकीन नहीं है कोई भी भला के जो को आशिक हूं तो वो मन तो दिल से बाकी जो को यहीं पर चाहता कि या गौस मदद न चाहिए सको तो नहीं ला करे की चीज बयान करनी तो मुझू है उसे पाक किताब चला लो तोहफतुल कादरिया मुल्ला अली शारे बुखारी जी तमाम किताबें के नेरे गनो एड़ी जी जगह से पाक जी तफरी उल खातिर फी बना की भी अब्दुल कादिर जैन जानरी रिवायत मौजूद है अना फतवाए रजविया के अंदर पर फतवाए रजविया में इत्तेसाद अने बे किताबे में तफजीली बयान मौजूद है आके नेर नु में तो नेरे सबो था उसे पाक फरमाए तो जने मां जी पीठ पे हो से तो हालांकि मुजा मां इबादत कई दावा बोला के वली है जो घरानू हो मां गौसे पाक का वालिदा मां उम्मुल खैर उम्मुल जब्बार फातिमा जने बिला इबादत कई दावा तो मामूल के मुताबिक इबादत में जरा झड़प गयो मामूल के मुताबिक जो आराम से इबादत कई दावा
आराम से इबादत बल्कि इन फिरे नमाज पढ़िया तो नमाज के अंदर जरा जल्दी गयो जरा हया नमाज पढ़िया पेट के अंदर की आवाज आवी कि मां अल्लाह की इबादत है जरा आहिस्ता पढ़ो पेट के अंदर की आवाज आवी दुनिया हैरान है हालांकि आपके नजरियों बयान किया ईज कोई मां जी और कोई मथा आसमान थी टपके रखो या जमीन में जाती देखरी रखो मां जी वरो 9 महीने के अंदर 9 महीने मां के पेट में रहे कोई बो भरे सुदी मां जो दूध पिए अरे दूध पी के बाद तड़े विनी करे लखनत के साथ अम्मी जई सके उ मुझे मौत की शान है जो मां के पेट के अंदर कहता कि मां अल्लाह की इबादत है आयशा से पढ़ो दुनिया हैरान है कि अब्दुल कादिर जो ही मकाम है तो रसूल पाक जो मकाम था सुभान अल्लाह मुझे वास तो ही मकाम है तो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मकाम करूं उसे पाक अल्लाह तबारक पेंट फरमाई का कि मुके कोई जे साथ कंपेयर न कई जा मुके कोई जड़ो समझ जा न कोई जे मिसल मुके न समझ जा जात कितनी बुलंद ने बाला रखे अल्लाह तबारक को अर्ज कयो जो गौसे पाक जो को दौर हो ई दौर गच फितने हो जितना गच फैलाई गया इस्लाम खाली ना जो भी इस्लाम वो न जड़े जड़े एकड़ी खास गाल कि जड़े जड़े इस्लाम कमजोर थियो है इस्लाम बीमार थियो है इस्लाम मिट हालांकि मिटी नहीं सके पर मिटी जी हालत मिटे जी करीब रियो है जड़े जड़े इस्लाम की जरूरत पई है अरे अल्लाह तबारक व तआला ताकतवर इंसाने कहलाए ताकतवर मावे कहलाए पूरी तारीख के अंदर नोट कह देंगे खास का पूरी तारीख के अंदर जड़े जड़े इस्लाम की जरूरत पई तो ताकतवर घराने में का अली की औलाद आ गई जड़े जड़े जरूरत पई अली की औलाद आ गई 61 हिजरी में जड़े दीन के बिल्कुल मिटाए की कोशिश कई थी उन वक्त अली के घर का मंगते रह के आया हिंदुस्तान में इस्लाम फैलाया करे जो को पहलो हमलो करे जो को पहला आया ऊपर अली की औलाद इनकलाबाद सरसरकार में मोइनुद्दीन अजमेरी आया इनकलाबाद दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया आया इनकलाबाद कलियर में साबिर पाक आया अने आखिर में करे दीन विदाई दो दीन सिपटी विंदो कदे पर आखिर में अली की औलाद मेहदी बनी खड़े इमाम मेहदी अजीरा जड़े जड़े दीन की जरूरत भी है तरह तरह अली की औलाद आ हालांकि भाई पर बहन जो प्रकट साथ है अली की औलाद पहले बहन जो घरानो उ ना है कि जो को जाए हालो गड़िए जो है ना बल्कि पहले पिंड आ जाए आऊं घर तो से आऊं आऊं जब कहीं तो पिंड जन कहीं है ना कोई जाए के हाने आ जाए डायरेक्ट ऑर्डर दे रहे रानी बल्कि पिंड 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 एड़ा वा जड़े जड़े दीन के जरूरत पई है तने अली जी औलाद के ना हाने ई कोई जेरी गाल पसंद ना छे कि मौला अली जी घराने जी पड़ा हुआ है दीन में अली जी औलाद जो पड़ा गया दीन के जड़े जड़े जरूरत पई मौला अली जी औलाद जो पड़ा गया आका फरमाई था अली युमिनी वहना मिन अली अली मुंह से आ वाली से अगर फरमाई था अली मुंह से आ वाली से ने सिर्फ इतरो ज ना जरे कुरान में ही पढ़ो कुरान पढ़े निसा ना व निसाकुम अनफुस ना व अनफुसकुम यानी जे में आयो कहीं आज ही औरत के खड़ी जो असा जी औरत के खड़ी तो आई पेंडा जो असा पढ़ा जो आई आज ही जाने के खड़ी तो असा जी जाने के खड़ी तो अरे हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम औलाद जी जगह पे इमाम हसन ने इमाम हुसैन के खड़ी बया औरत की जगह पे मां फातिमा तो जहरा के खड़ी बया अरे जल गाल वही के अनफुसना व अनफुसकुम आई आज ही जाने के खड़ी तो असा जी जाने के खड़ी तो अरे मुस्तफा हेकला ने बया बल्कि मौला अली के बेगा खड़ी बया अली जाने मुस्तफा अली जाने मुस्तफा अरे सिर्फ इतरो ज ना अली यानी हुजूर जो खून निकलो या आऊं न तो जा बल्कि आका पेट फरमायो दम्मू का दम्मी लहमू का लहमी अली तो जो खून मुझो खून तो जो गोश्त मुझो गोश्त अरे जेदा खून बराबर में जे जो खून एक में जे जे खून की वजह से दीन हयात में उन दीन की जरे जरूरत पे तो बे जो खून कम ना जे पर ग्रुप मिले खपे
और खून ला करे ग्रुप मिलो खबे मिसाल जे तौर ते इते अगर कोई बीमार थई पे डॉक्टर जग भाई मई रो तो इनके खून दीनु पोंदो के खणी वनो खून नहीं मिले ते मई रो अरे उडादा दादी घर वाला कुटुंब अहबाब मणे चक्कर लगाई पे हाने खून केजो केनो केजो केनो केजो खून कोई चेक पीर साहब जो खून नहीं पियो पीर साहब का अफजल नहीं अफजल खून है तो डॉक्टर तो भाई पीरी मुरीदी जी खानकाना ही साइंस है ग्रुप मिलनु खपे ग्रुप मैच थीनो खपे तने वनी करे नहीं जिंदा रहंदो नेका कोई जो खून नहीं हले तो जड़े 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 दीन के जरूरत पई है तने खून हुजूर फरमाया अली दम का दम भी अली तो जो खून मुजो खून जड़े जड़े दीन के जरूरत पई है तने तने मौला अली जी औलाद दी आज ये दीन बस ना जो दीन मुकम्मल हो बला के रौसे पाक जो दौर इतरो बुरी हालत इतरो फितने वरो दौर हो कि मस्जिदें जे अंदर इमामे के कत्ल करे में आयो मस्जिदें जे अंदर जो को पांजा इमाम आई के इमामे के कड़े में आयो ईसाई और यहूदी पेंड अरबी फारसी उलूम फनून माहिर जा मौलवी बनया इस्लाम दी जानकारी हासिल करे ने ईसाई और यहूदी मस्जिदें जे अंदर इमाम बनी गया ओ हो दौर एलो ओ दौर जो खाली नजरियो खेंचा के गौसे पाक जी दौर जे अंदर एको मिडिल क्लास फैमिली जो को घर ने पण घर जे जो को हाउस मिडिल क्लास सौकार गज अमीर जी गाल तो कया जो को मिडिल क्लास घर ने पण घर जे अंदर पर 300 जमाने हया खामोश ने का ना पड़ गना हालांकि इनमें हम वदारे तहकीक ना जो ने का अंगणी जा ना पड़ गयो से के वाय में 300 ईसाई और यहूदी जी छोकरियो जे जे घर जे अंदर तो को ना चले गान अरे जिनादा जिना बाप बाजाबता जिना जेली चीज वाला वड़ा वड़ा गुनाह थी वाला तेरे गौसी पाक जो ही दौर आयो तो उन वक्त 800 लड़कियों यहूदिया ने ईसाई जो बादशाह जे महले में एडा अमीरे जी घरे में ये दौर एरो कि उन दौर जे अंदर सिर्फ रिसालत के माथा बयान न करी ना छी मतलब इन चीज सको जो दौर एरो जो को इमाम जो को गजाली जे अंदर तल्कीन फलसफा रह गया तल्कीन गजाली न रही रह गई रस्म आजा रूहे बिलाली न रही मतलब ना तकरीरों का वही पर तकरीर रूहे तकरीर मौजूद न हुई मतलब हर एतबार से नमाज जो नजरियों का ऊपर रूहे नमाज न हुई जकात जो नजरियों का ऊपर रूहे जकात न हुई हर चीज वही हर चीज के अंदर उन वक्त अड़ो हाल हो कि इमाम जो को मस्जिद के अंदर यहूदी और ईसाई हर मौजू का खिताब कर दवा हर मौजू का हर अलग इस्लाई बयान पसंद कर दवा इस्लाई बयान गत पसंद कही है पर अकीदे जो जो को बयान है ना अकीदे जो बयान न कही आज इंदौर में को नेरे के जो को अकीदे जो बयान न करे बस यहूदिया ने नसारा फिक्र न थी बड़ो इंसान अकीदे जो कोई बयान न करे बस अकीदे के छड़े करे हर इस्लाई बयान कही दावा इन दौर में वो से पाक अल्लाह तबारक व तआला वो से पाक जी जात उन दौर में आवे ने वो से पाक इन माहौल के अंदर पिंजे तसव्वुफ के रंग से जड़े रंग बदलायो इतना तबला हुई चाहिए दिया कि जो को नजरियो ने जो को दौर तो नक्शो आ खेचे ने होया ये नक्शो को इन दौर में मौजूद ना और इन दौर में पाई का कयो को पांच नौजवान की हालत करे वाले पांच नौजवान के अंदर केड़ी केड़ी बीमारी और केड़ी केड़ी नतु इन्हीं से लगन पई हुई रात जी देर वक्त सुदी जो को मोबाइल ते गंदा मनाजे मेरी है रात जो देर वक्त सुदी जो को बेहयाई का नंगा नाच मेरी है एड़ी बेहयाई पांचे नौजवान हालांकि हम बोलते वक्त कोई जी परवाह न करिया शायद ईज मुझी कमी है क्या हम बोले जे वक्त कोई जी परवाह न किया जो को कौम जी हालत है बस ये हालत बयान किया तो कि कौम के अंदर एड़ो मास हो है जो को अल्लामा इकबाल बच पहले की आवा के फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही रह गई रस्म अज़ा रूह बिलाली न रही न उन्हीं जे नजरिए के तेरे खेंचो अल्लामा इकबाल तेरे चेता कि मिट गया इंसान खाक कर सुदा खाक कम यानी इंसान रियो न है इंसान रियो न है इंसान बस एक खाक बनी है रात को दे रात ऊ राख जेके अगर भूख मारी तोड़ी बने ऊ राख अगर हवा में हलाई तोड़ी बने ऊ राख जेके लत बिदो राख जी की औकात ना राख के अंदर की पर कुवत ने ताकत ना बस की अजब मुसलमान रही है एड़ी दौर के अंदर अल्लाह तबारक व तआला सरकार मौसे पाक जो जंटाने दौर आयो
उन वक्त हर कोई खिताब कई दो हर कोई तकरीरू करे मस्जिद के अंदर तकरीरू हर कोई नडो वडो मौलवी तकरीरू करे उन वक्त गौसे पाक तकरीर न कईंदा मणे तकरीरू कई गौसे पाक अजम पाक अरबी इलाके में तो तकरीरू न कईंदा तो वक्त आयो कि हाने जरूरत हुई कोई की खास ही अंदाज वरी तकरीर सुने जी हाने कोई पंहिंजी तकारीफ़ से पंहिंजे तसव्वुफ़ जे रंग से कौम के सुधारे कौम की इस्लाह करे कोला के ई मणे त यहूदी ने ईसाई नसारी फिक्र रखी वरा जितला ई मौलवी में मणे यहूदी ने ईसाई वा तकरीरू कई दावा बस पंहिंजे फायदे जी उन वक्त गौसे पाक तकरीर न कई दावा रात जो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए कहता कि बेटा अब्दुल कादिर तकरीरू कराने तो कही खिताब कराने तो कही उसे बात चाहता कि नाना जान ये अरबी आई है अजमी आई है यानी लैंग्वेज कुछ फसी है अरब अरब बराबर अरबी लैंग्वेज कुछ फसी लैंग्वेज है हम अजमी आई है यानी जेडी लैंग्वेज में जी ना फसी अरबी ना आका फरमाए तो बेटा मुंह खोल उसे बात चाहता बेटा मुंह खोल आका करीम सत मरतबा पंजो लुआबे दान शेख अब्दुल कादिर जिलानी जे मुंह जे अंदर दाखिल कर सत मर्तबा सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जरे सत मर्तबा लुआबे दान दाखिल कयो हुजूर व्या मौला अली आया आका व्या मौला अली आया अची करे जेदा बेटा तकरीर ऊपर हाल मौक वरी वही बात मौक हुई ता मौला अली छ मर्तबा पिंडो लुआबे दान सरकार गौस पाक जी मौज अंदर दाखिल कयो गौस पाक जेदा कि दादा जान हालांकि मौला अली दादा पर थिए नाना पर थिए ला गौसे पाक हसनी हुसैन नजीब उत्तर फैन वा जदा दादा जान आका का सत मर्तबा दाखिल के भाई छह मर्तबा कोला मौला अली चेता कि बेटा कोई बराबरी जो तसव्वुर न करे कोई बराबरी जो तसव्वुर न करे हालांकि मौला अली चेता कि बराबरी जो आज अली के मनेवरा मौला अली एड़ा फिरका थई पे आई जो को सिर्फ मौला अली जी इतनी शान वधाई है नबी की पड़ी है वो अली चाहिए ना हाला कि मौला अली कदे पिंडी जबान से ही ना आए चो कि आओ मौला आई है हुजूर पिंडी उम्म पूरी उम्मत ला करे मौला बनाए चले आका पिंड बनाए पर पिंड पिंडी जबान से कदे ही ना चो गांव के मौला चो गांव मौला आई है बल्कि इंज फरमाई दवा अना उबेदु भी निबादे मोहम्मद अब मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जे अदना गुलामे में जाए करो गुलाम जड़े ई दंग हो उन वक्त गौसे पाक जड़े लुआब गहन थी उन वक्त गौसे पाक हाने तकरीर लग रहा है तकरीर जो माहौल उन वक्त अरो पे नडी मस्जिद के अंदर पहले इब्तिदा कयो नडी मस्जिद के अंदर इब्तिदा कयो तकरीर जो असर अरो दो लोगे ते अरो असर थयो इंसान ते मानव ते अरो असर थयो कि मस्जिद पूरी भराई पूरी मस्जिद भराई तो मस्जिद के अंदर मालू न समाजा वो माने डिसीजन गणे अपनी राय गणा के आने जुमा मस्जिद पे बोला जामा मस्जिद में तकरीर कई जा तो गौसे पाक को जामा मस्जिद में गया हरे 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 जामा मस्जिद पूरी भराई पूरी जामा मस्जिद भराई जामा मस्जिद के अंदर पब्लिक ने सामाई तो कोई वरी चे में आयो के गौसे पाक हाने ईदगाह के तकरीर करे तकरीर जो हालत आलम ही हो के तारीख बंदरा कई मर्तबा बयाने में पर सुने आऊंगा तो गौसे पाक की तकरीर में 70,000 जो मजमू हुए ये करामत आपकी एवरता माइक की जरूरत है पाक ने का पांव बोला जी उन दौर में सरकार गौसे पाक की तासीर हुई तकरीर जी जो जो पहलो इंसान जो सुने वो आखिर में जो को बैठो है अरो ने अरो सुने सिर्फ इंसान न सिर्फ इंसान सुने वरा न होता वा उन दौर में करो जिन्नात के बुलाएला करे करो वजीफ को करे जिन्नात के कोठाएला करे करो वजीफ को करे करो अल्लाह जो वली वजीफ को कहते कि जिन्नात जिन्नात के बुलाइए कुरान के अंदर की सूरत में कि मैंने अमलियात हुआ था अमल करे कि जिन्नात ना बुलाए अभी कब हो दो कि जिन्नात जो वजीब हो करे जिन्नात आए उन्हें बच वजीब आता है चले पूरे दिन में जिन्नात ना आए तो बेड़ी जिन्नात आए बेड़ी अच्छी करे उन बजर के चाहे कि हिंदी तू वजीब में कहीं दो अंजे तो कहो कर दियो कि हिंदी ऐसा शेख अब्दुल कादिर की तकरीर सुना था हिंदी कोई जिन्नात नहीं है जगाओ हिंदी ऐसा गौसे पाक की तकरीर सुना था खाली इंसान ना बल्कि जिन्नात हर मखलूक जे दी दीवान वासे तो खिजर अली सलाम के रण तो ए बनी इसराइली हल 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 उम्मत मोहम्मदिया जे के आज की तकरीर सुन दो खिजर अली सलाम जे के रण के आसमान तो रेना रण के करे ने जे के चे ए तकरीर सुन दो वो से बात जी साहब हालांकि वक्त ना थोड़ा टाइम मुझे दिन लाए अनाकी गाल बयान कैसे दिया
ਐਵਰ ਜੋ ਦੌਰ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾ ਗੌਸ ਯਾ ਗੌਸ ਮਿਲ ਜੋ ਯਾ ਗੌਸ ਅਲ ਮਦਦ ਮਿਲ ਜੋ ਚੰਦ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਹੈ ਆਉਂਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨਿਕਾ ਬੜਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਅਬੀ ਸ਼ੁਗਰ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਬਾਜੂ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦੀ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਸਾਡੀ ਹਜੀਸ ਨੂੰ ਜਿੱਤਰੇ ਬੈਠੋ ਸਾਡੀ ਦੀਵਾਰ ਨੂੰ ਯਾ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਯਾ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਐਨ ਪਾਜੋ ਯਾ ਖਵਾਜਾ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਲਿਖੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਯਾ ਗੌਸ ਅਲ ਮਦਦ ਤੂੰ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅਲ ਮਦਦ ਅਰਾ ਮੜਾਈ ਪੰਜ ਕਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਟੁੱਟ ਆਇਆ ਜੋ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਯਾ ਗੌਸ ਅਲ ਮਦਦ ਨਚੋ ਬਸ ਇਕਲੀ ਚੀਜ਼ ਬਿਆਨ ਕੀ ਤੇ ਗੌਸੇ ਪਾਕ ਹਾਲਾਂਕਿ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਅਗਲੀ ਗਾਲ ਬਚ सही अंदाज अने जिम्मेदारी से बयान कया तो वलिए जी जिंदगी में वलिए जी पूरी जिंदगी में तहज्जुद जा सजदा मिले या न मिले वलिए जी जिंदगी में तहज्जुद जा सजदा मिले या न मिले वलिए जी जिंदगी में सखावत पहली मिली सखावत वलिए जी जिंदगी में पहली मिली उन दौर में सरकार गौसे पाक जोकड़ो मुरीद आयो जोको चैन या गौस आवनी की जानतो को या गौस हालांकि वासे पाक तो वही तकदीर ऊपर लाए चले कई इन मथा दलील ले सका तो तकदीर ऊपर लाए चले मारो वो तकदीर जो को काने बदली ने कोई वली कटा न बदली वासे पाक का बदली वली वो तकदीर ऊपर लाए चले तो वासे पाक जो को जाना ने या गौस पिंड फरमाए तो मुजो जिक्र कसरत से कयो मुजो ना गंदा मुसीबत दूर थी वंदी वासे पाक जा आमु कहना ही तो कहता कि या गौस चौदा पर मुसीबत दूर नहीं थी कयो को ਅਈ ਗੱਜ ਵਡੀ ਵਡੀ ਤਕਰੀਰ ਨੂੰ ਕਹਿਆ ਤਾ ਚੋਦਾ ਯਾ ਗੋਸ ਚੋਦਾ ਤੱਕ ਮੁਸੀਬਤ ਅਲੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਾਡੀ ਦਾ ਮੁਸੀਬਤ ਵੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਅਰੇ ਵਾ ਗਾਲ ਕੀ ਨਾ ਗਾਲ ਇਹ ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਗਾਲ ਸਿਰਫ ਇਤਨੀ ਹੈ ਯਾ ਗੋਸ ਚੋਦਾ ਪਰ ਯਾ ਗੋਸ ਚੇਲਾ ਪਈ ਪੜੇ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਖਬੇ ਉਹ ਦਿਲੇ ਦੀ ਪਾਪੀ ਦਿਲ ਤੋਂ ਜਾ ਸਿਆਹੀ ਤੇ ਤਾਰੀਖ ਨੇ ਕੋ ਵਾਕਿ ਗੁਜ਼ਰਿਓ ਹੈ सिलसिला चिश्त जा मशहूर बुजुर्ग बाबा फरीदगंज शकर बाबा फरीद फरदे फरीद का इनी जड़ो सिलसिला चिश्तिया में शायद इल्ला माशाल्लाह कोई बुजुर्ग ना गुजरा अरे जे जे मुरीद में महबूब इलाही ने साबिर पाक जड़ी जात में उन बाबा फरीद जी शान जो आलम अब जे की खास बात आप जरे वजद कहिदा वन जिक्र कहिदा वन बाबा फरीद आज पा पर जिक्र कहियो ता पा दे जिक्र बिन लानत कहियो अल्लाह के बाद जिन अल्लाह जो जिक्र कयो ता खाली जुबान हले तो अल्लाह अल्लाह पर दिल में पर खबर ना के जो जिक्र किया पां जो दिल के अंदर बड़ी खबर ना के जिक्र के जो किया ओ अल्लाह जा वली वा जिक्र कई दावा तो आस पास की हर चीज इनी के साथ वजद कई दी दरख्त में दरख्त कटी वई है तो झाल पर वजद में अच्छी मेरी ई जिक्र कई दावा तो बाबा फरी जड़े अखंड भारत हो पूरा मुकम्मल भारत हो उन वक्त हिजरत करी अने पाक पटन तशरीफ खणी गया पाक पटन को बात तो ओडा अगले दरख्त नीचे बैठा हुआ है भाई अच्छी की कोई औरत अच्छी कोई अच्छी कर चली बाबा साहब घरे दी जो क्या या कहीं हूं अता कयो ई गाल पर नोट कई जा आज कोई पावटे कोई आछे ना ए हजरत मन रहिया ई अता कयो पा जरो लगभग तो मुंजे आ पा जरो तो से लगभग का मुंजे तो आज कैसे गई दुआ कहिया तो ई सुन्नत रसूल ना सुन्नती औलिया मजा थी ना अगर कोई हाजत मंद अच्छी को तो दुआ ता कयो दुआ के साथ उनकी की हाजत पूरी पर कयो की उनके अता पर कयो हाजत मंद आयो तो की अता पर कयो उनकी हालांकि अमुक मुके मुझे नजदीक हां मुझे नजदीक ताकि मणि के नजदीक मुझे नजदीक तो अमुक कहना है जो दुआ करे जो लायक पड़े कोई गड़िया गड़ी दुआ लात ना दुआ जे लायक पड़े भाई कोला के दुआ ऊ करी जे के सिर्फ अल्लाह ते भरोसा हो जोको तवक्को अल्लाह से करे ऊ दुआ करे अरे तू दुनिया जी मालदारे ने बादशाह पुडिया फेरे पियो उनी पुडिया ढोलू पडिए तो तू दुआ कई ने तू तवक्को इंसान से करे तू इंसान है तो बंदो ही तू तो जी हाजत ना तो जी जरूरत है तू अल्लाह वटे हाथ फैलाई अल्लाह वटे हाथ हु फैलाए हर हाजत में हर जरूरत में अल्लाह वटे मांगो ई दुआ कर ला वे अत आज ही कहो कि बाबा फरीद वटे आ गई और ओसे पाक कुल पीर जी याद छी सका अब्दुल कादिर जिलानी कतरो सखी दरबार वास कर अल्लाह वटे बस इतनी तमन्ना कहंदा मौला इतरो अता कर मुके अल्लाह बेशक गच नवाज है वसे पाक इतरो नवाज है एकड़ी रिवायत पेश कर छिया के वसे पाक उन दौर में वसे पाक जो को बैठक जो को खानका जो को रसोड़ हो और रसोड़े जो लंगर उन लंगर के अंदर खाली लसन अने डुंगरीए जो को कचरो ई सत कोठे ते खली में अछी सत कोठे खाली कचरो डुंगरी ने लसन जो जाको सत कोठे जिम्मेदारी से जाको अमुक रिवायत में तो सख उठ लेकर आए और कादरी ये जरा मोहतात रही करे ने बयान किया तो कोई इन समझे के शान बताई ना शान बधाई दी जरूरत है
कई तारीखें की किताबें में मौजूद है। तो आज जो वहां से पाक बटे करो मरीद आए थे हुजूर छोकरी जो यहां पे मैं की खाता है वहां से पाक इतना सखी बा क्यों ना वाली है जी जिंदगी में सखावत पहले में जी सखावत का पसंद नहीं ला खा रहा है खाते वाला ना बन तेरे इंसान की खबर पई में जी की खा रहा है की बरकत है खा रहा है की फजीलत है तेरे मालूम खाली खा रहे दो वहां से पाक की खबर वही खा रहा है से खुशबू बनेगी अरे खादे से नजासत बनेगी वलिए जो तरीको आयो मरीद ने हुजूर की कथा कयो होसे पाक नौ इमाम पहले करे आया वा नौ इमाम बैठक के अंदर तफरीह खातिर जब मुसन्निफ लिखे था तो इमाम 80,000 ग्राम में इमाम खाली इमाम मुरीद अजी कर जो हुजूर यहां पे इमाम उतारे कर देनो हां हंसे यहां थी ये सखी बात आज का बाबा फरीद जो भाई आ रही बस एकड़ी चीज समझा लकर गुफ्तगू केडी तभी कही नहीं भाई आवे थे हुजूर की कथा कयो बाबा फरीद चौक भाई वो देखो ढेलो पियो नो पैन ढेलो ही खड़ी छ भाई खड़ी आ बाबा फरीद बुलंद आवाज से तय मर्तबा कुल हु अल्लाह व सुर इखलास तय मर्तबा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कुल हु अल्लाह व अल्लाह सुमत तय मर्तबा बुलंद आवाज से सुर इखलास पड़ी दम कह छड़ो कपड़े में भीते करे डेढ़ नो जो माई हाने घरे वनी करे खोली जे ते करो इतना की न तू घरे वनी करे खोली जे तो जी हाजत पूरी थी नी घरे भी भाई खोले मेरे उसको मिट्टी जो ढेलो सोन जो ढेलो भरी इंसानी फितरत ना लालच लालच इंसानी फितरत के अंदर दाखिल है लालच तो हां यार ई त्रय कुल तमु के आओ बड़ी सगाती तो वो पड़े आओ पड़ी सके आरस फारस बड़ी हकल करे तो ढेला गयो ढेला भेगा गयो मुझे घर में आओ मणि की मालदार कह सके तू रिश्तेदार अड़ोसी पड़ोसी जो कोहन मारे ढेला भेगा कह छलो घर में भाई सजी रात बैठी बैठी सजी रात कुलु अल्लाह व अल्लाह समझ बड़ी बड़ी थकी है दम कहते कहते दम निकले ना लगो पर तू सोन दा सोन लोखन बन ना बने पितर बन ना बने सबू जो गुस्से में अची करे वेनी वेनी हाजत वेनी करे बाबा फरीद के ए बाबा ही करो है आओ फरीद बड़े से जो आई पड़या त्रय व कुलु अल्लाह व आई पड़या सोन बनी हो आओ बड़े तकिए ना बने मिट्टी ने मिट्टी है बाबा फरीद चंद अरे माई पहले फरीद जड़ी जबान पैदा कर पहले फरीद जड़ी जबान पकड़ाए तरे बने करे पर मिट्टी करो हर चाय चीज के सोन बनाए सकनी है वो बाबा फरीद जो जबान जो को अंदाज जबान पैदा कर आज पांच ऐसे बता अरे गौसे पाक जो नालो गनी लकरियो नी जड़ी जबान का पैदा कर पहले दिल का पाक कर कोई तू ना गनी ने मुसीबत को तकदीर बदली वनी तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी जी साथ है तकदीर बदला छाए फरमाइए था ना तकदीर बदला छाए ने एड़ी तकदीर बदलाई एड़ी बदलाई जो को तकदीर तकदीर आ नॉलेज ला करे आज बस एकड़ी गाल चाहिए ना कि तकदीर ट्रे हम लच मने किस्म बयान कहे कि तकदीर अलग अलग लच किस्म हुई आ मोतबर रिवायत में त्रय तकदीर होती है तकड़ी तकदीर वो है कि जो को पां पिन जी दुआ से बदली हुई अब इन जी दुआ से बदली हुई बेई तकदीर वो है कि जो को औलिया जी दुआ से बदली हुई खाली औलिया जी दुआ से बदली त्रय तकदीर वो है कि जो को कोई जी दुआ से ना बदले अटल कोई जी दुआ से ना बदले पर सरकार वो से बात दुआ की तो तकदीर बदली हुई वो से बात दुआ की तो तकदीर बदली हुई अच्छी हुआ कई वाक्य थे आए तो मुख्तसर को वाक्य हुआ है तो वहसे पाक जो बगदाद जंग रखड़ो शेख हमाद गालिबन शेख हमाद जो मरीदो वहसे पाक का उस्ताद है वहसे पाक के दौर में अल्लाह फरमाए 1100 बच्चा पैदा किया वहसे पाक के साथ में माने 1100 माने वली पैदा थे तो माने विलायत पूरो बगदाद वली है जो भरो तो वली वा मुर्शिद वा पीर वा माने वा तो मरीदो शेख हमाद जो ताजिर हो तिजारत कई दो बेचारे आने मौसम खासो है तिजारत गए जा पीर बेटे राजा के लिए ये आदत हुई है कि पीर बेटे राजा के अंदर कि खासो काम करियो का कि तिजारत करियो का पीर साहब बेटे बनी इजाजत के लिए ना दुआ के लिए ना माने थई शेख हमाद बेटे बेओ तो हुजूर इजाजत बेओ हाजिर है शेख हमाद उन वक्त तकदीर पढ़दा तकदीर पढ़ी गई तकदीर के अंदर पूरा है शेख हमाद चाहता के तू बने तू अल्लाह तो के गच नफो आता कई लोग गच कमाई ने पर जदे तू पाछो अच्छी ने जदे तू रिटर्न अच्छी ने तो डाकू तो के कतल कह छले डाकू तो के मारे छले वाने ताजी हो वाने पीर साहब ना कह रहे पर फितरत है ना इंसान की आने पाके बिंदु है तो पर हम ही करे बिंदु सी अने कहियां तो कहियां करो पर याद आयो कि मुझे पीर ना करे पर बगदाद में ना पीरानी पीर रही मुझे पीर भले ना करे पर पीरानी पीर ता ही पीरानी पीर वटा राजा कहिए था वहां से पाक वटे वनी करे हुजूर तिजारत कहिए बस परिये छे ने पाछो बस इतरो जो मिल सही सलामत पाछो असी उदादिर हाले हो
हलेलो ताजिर दिनार का एकड़े गच माल कमाए गच नफो कमाए रिटर्न के टाड़े आयो ते तो कम माल अपनी जगह दे रखे तो आराम न करे समी जो सो दो ते एकड़ो ख्वाब बताए में आयो वो ख्वाब जे अंदर नेरे दो के मुझो मने माल मुझा पैसा डाकू मने लूटे गिड़े हो मुझी जिस्म में टुकड़ा टुकड़ा कहो तो मुझी बॉडी जा टुकड़ा टुकड़ा कहो तो जड़े ई ख्वाब जे अंदर ने तो पगर पगर थे ओ थियो जबा जबा ओ थियो बड़ा धरा लगो थे ख्वाब जे अंदर पेंजो मर्डर थंगे रहे हैं द्रा लगो थे एकड़ी जाग की खुशी पड़ गई चलो छड़े ने ख्वाब ताओ सोनू ताओ को सच्चे का नाय छो नेलो ती मने पूरो पता ने वरी याद आयो कि माल होते रखी आयो तो वरी माल पर खड़े तो माल सही सलामत होय तो बगदाद जे करीब पहुंचे तो बस रास्ते में ज़हन में ख्याल आ चुको कि हाने मुझे पीर वटे बिना कि पीरा ने पीर वटे बिना कोला के मुझो पीर ना करे में पीरा ने पीर रजा देना अरे बिना के वटे बिना बस इन अस्मतस में हो इन ज़हन के अंदर बस ये ख्याल आया थे कि अचानक इनका जो पीर वा से हमार सामने आया अजी करे चेता कि तो आओ ना करो तो पर तू हले रे बस ये एहसान अब्दुल कादिर जो है बिन बगदाद में मरी करी इन्हीं की कदमे में चढ़ी हो बस इस तो के बताया हो जपाने जपाने बगदाद को विनी करे से गौ से पाक के कदमे में चढ़ी पियो पूरो वाक्य बयान करे कि सोन रेठु से ये सोने के अंदर मुझे कदर थी हो टक टक थी गई उन वक्त गौ से पाक चेता ए बंदा ए मुजा बेटा तो जी पीर जी शान हुए के खाली तकदीरू पड़ी सके पर मु के अल्लाह तबाराक व तआला उस शान ना करे कि मुसे जो को मोहब्बत थी था अवनी जी तकदीर बदलाए पछलिया तो हम अलैना इल्ला बरार बार करता।